अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आई एम आदिल वेद एंड वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल। आज से हम स्टार्ट करेंगे 10th की मैथ का चैप्टर नंबर 2 जिसका नाम है थ्योरी ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशंस। इस वीडियो के अंदर हम इस चैप्टर के कुछ फार्मूलाई और इसकी कुछ बेसिक चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं डिस्कशन की तरफ। फर्स्ट पे आ रहा है डिस्क्रिमिनेंट, कि किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन का डिस्क्रिमिनेंट कैसे फाइंड किया जाता है। आपने हमेशा याद रखना है, जब किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन का डिस्क्रिमिनेंट फाइंड करना हो तो उसके लिए फार्मूला होता है डिस्क इज इक्वल टू बी स्क्वायर माइनस 4ac। इस फार्मूले की मदद से आप किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन का डिस्क्रिमिनेंट फाइंड कर सकते हैं। सेकंड पे आ रहा है नेचर ऑफ द रूट्स ऑफ अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन, कि एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन की जो रूट्स होती हैं उसकी नेचर कैसे फाइंड की जाती है। तो आपने हमेशा याद रखना है, जब किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन की रूट्स की नेचर फाइंड करनी हो तो उसके लिए आपने उसका डिस्क्रिमिनेंट फाइंड करना है, क्योंकि नेचर डिस्क्रिमिनेंट के ऊपर डिपेंड करती है। अब नेचर चार तरह की होती है, ठीक है। नंबर 1, इफ़ बी स्क्वायर माइनस 4ac इज़ ग्रेटर दैन 0। अगर आप किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन के जो रूट्स हैं उसकी नेचर फाइंड कर रहे हैं और आपने उसका डिस्क्रिमिनेंट फाइंड किया और उस डिस्क्रिमिनेंट का आंसर अगर 0 से ग्रेटर आ चुका है एंड इज़ अ परफेक्ट स्क्वायर, और है भी एक परफेक्ट स्क्वायर, फॉर एग्जांपल 49 कर लो। अब ये डिस्क्रिमिनेंट का फॉर एग्जांपल आंसर आ चुका है। अब ये 0 से है भी ग्रेटर, है भी एक परफेक्ट स्क्वायर, तो उसकी रूट्स की जो नेचर होगी वो किस टाइप की होगी। देन द रूट्स आर रैशनल एंड अनइक्वल, तो उसकी जो रूट्स होगी उसकी नेचर रैशनल और अनइक्वल होगी, ठीक है। सेकंड पे आ रहा है इफ़ बी स्क्वायर माइनस 4ac इज़ ग्रेटर दैन 0 एंड इज़ नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर। कहता है अगर डिस्क्रिमिनेंट 0 से ग्रेटर है, 0 से बड़ा है और परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, देन द रूट्स आर इरेशनल एंड अनइक्वल, तो जो रूट्स की नेचर होगी वो इरेशनल होगी और अनइक्वल होगी। फॉर एग्जांपल इस तरह का आंसर आ जाता है डिस्क्रिमिनेंट इज इक्वल टू 8 आ गया। अब 8 0 से ग्रेटर है, 0 से एक बड़ा नंबर है और है भी एक नॉन परफेक्ट स्क्वायर, ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। इसका मतलब है अगर डिस्क्रिमिनेंट का आंसर 0 से ग्रेटर और नॉन परफेक्ट स्क्वायर आ जाता है तो उस लिहाज से उसकी जो रूट्स होंगी वो इरेशनल और अनइक्वल होंगी, ठीक है। थर्ड पे इफ बी स्क्वायर माइनस 4ac इज इक्वल टू 0। कहता है अगर डिस्क्रिमिनेंट का आंसर 0 के बराबर आ जाता है देन द रूट्स आर रैशनल एंड इक्वल। कहता है अगर डिस्क्रिमिनेंट का आंसर 0 के बराबर आ जाता है तो उसकी जो रूट्स होंगी वो रैशनल होंगी और इक्वल होंगी। फोर्थ पे इफ बी स्क्वायर माइनस 4ac इज लेस देन 0। कहता है अगर डिस्क्रिमिनेंट का आंसर 0 से लेस देन का मतलब है नेगेटिव आ जाता है, नेगेटिव वैल्यू। फॉर एग्जांपल डिस्क्रिमिनेंट इज इक्वल टू -9 आ गया। कहता है अगर आपके डिस्क्रिमिनेंट का आंसर 0 से लेस देन नेगेटिव में आ गया देन द रूट्स आर इमेजिनरी कम्प्लेक्स कॉन्जुगेट, तो उसकी जो रूट्स होंगी उनकी नेचर इमेजिनरी होगी, कम्प्लेक्स कॉन्जुगेट होगी। तो इन चारों में आपने क्या सीखा, अगर डिस्क्रिमिनेंट ग्रेटर देन 0 और परफेक्ट स्क्वायर है तो रूट्स रैशनल और अनइक्वल होंगी। अगर डिस्क्रिमिनेंट ग्रेटर देन 0 और परफेक्ट स्क्वायर नहीं है तो रूट्स इरेशनल और अनइक्वल होंगी। अगर डिस्क्रिमिनेंट 0 के बराबर है तो उसकी जो रूट्स की नेचर होगी वो रैशनल और इक्वल होंगी। अगर डिस्क्रिमिनेंट लेस देन 0 है, नेगेटिव में आ गया है, तो उसकी जो रूट्स होंगी वो इमेजिनरी होंगी, कम्प्लेक्स कॉन्जुगेट होंगी। नेक्स्ट थर्ड नंबर पे आपने ये फार्मूले याद रखने हैं। सबसे फर्स्ट वाला फार्मूला मेन फार्मूला है सम ऑफ क्यूब रूट्स ऑफ यूनिटी 1 + ओमेगा स्क्वायर इज इक्वल टू 0, ठीक है। ये मेन फार्मूला। अब इसी को इस्तेमाल करते हुए इससे आप मजीद 3 फार्मूले निकाल सकते हो, ठीक है। 1 + ओमेगा स्क्वायर इज इक्वल टू 0। अगर आपने 1 + ओमेगा की वैल्यू निकालनी है तो ओमेगा स्क्वायर को दूसरी साइड पे ले जाओ तो आपके पास दूसरा फार्मूला बन जाएगा 1 + ओमेगा इज इक्वल टू माइनस ओमेगा स्क्वायर। ये प्लस ओमेगा स्क्वायर था, दूसरी साइड पे जाकर माइनस ओमेगा स्क्वायर। अगर इसी फार्मूले से आपने 1 + ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू निकालनी है तो इस ओमेगा को दूसरी साइड पे ले जाओ। 1 + ओमेगा स्क्वायर इज इक्वल टू माइनस ओमेगा, प्लस ओमेगा था दूसरे साइड पे जाके माइनस ओमेगा। आपने इस फार्मूले को इस्तेमाल करते हुए 2 फार्मूले और ड्राइव कर लिए हैं। अब इसी को इस्तेमाल करते हुए अगर आप ओमेगा + ओमेगा स्क्वायर का फार्मूला फाइंड करते हो, ओमेगा + ओमेगा स्क्वायर का फार्मूला किस तरह आएगा, आप +1 को जाकर -1 कर दो तो ओमेगा + ओमेगा स्क्वायर का फार्मूला क्या बन जाएगा, -1। ओमेगा + ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, -1। फोर्थ नंबर पे आपने क्या करना है, ओमेगा क्यूब इज इक्वल टू 1। आपने हमेशा याद रखना है ओमेगा क्यूब की वैल्यू हमेशा 1 होगी, ठीक है। नेक्स्ट आपने याद रखना है कि ओमेगा की वैल्यू क्या होगी, ओमेगा इज इक्वल टू -1 प्लस √-3/2। ये ओमेगा की वैल्यू है। ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी, -1 - 3 ओमेगा स्क्वायर इज इक्वल टू -1 - √-3/2। ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू आपने हमेशा याद रखनी है, हमेशा यही रहेगी, कभी चेंज नहीं होंगी। नेक्स्ट फार्मूला नंबर 4, इसके 2 पार्ट्स हैं।
ए क्यूब माइनस बी क्यूब, अगर दो वैल्यूज दोनों का अलग अलग क्यूब है, दरमियान में माइनस है, तो इसका फार्मूला आप कैसे ओपन करोगे? ए क्यूब माइनस बी क्यूब का फर्स्ट माइनस सेकंड इंटू फर्स्ट का स्क्वायर प्लस सेकंड का स्क्वायर प्लस फर्स्ट सेकंड। अगर ए क्यूब प्लस बी क्यूब दो अलग अलग वैल्यू का क्यूब है और दरमियान में प्लस है, तो फार्मूला आप कैसे ओपन करोगे? ए क्यूब प्लस बी क्यूब इज इक्वल टू ए प्लस बी इंटू ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस ए बी। इन दोनों फार्मूले सिर्फ इतना फ़र्क है कि जब दरमियान में माइनस है तो माइनस यहाँ पे आएगा जब आपने दोनों को इकट्ठा करके लिखना है, और जब दरमियान में प्लस है तो माइनस यहाँ पे आएगा जब आपने दोनों को मल्टीप्लाई करना है। नेक्स्ट फार्मूला नंबर 5, सम ऑफ रूट्स। सम ऑफ रूट्स को आप अल्फा प्लस बीटा से भी डिनोट करते हैं और उसको कैपिटल एस से भी डिनोट करते हैं, और सम ऑफ रूट्स का फार्मूला होता है माइनस बी ओवर ए। नेक्स्ट फार्मूला नंबर 6, प्रोडक्ट ऑफ रूट। प्रोडक्ट ऑफ रूट्स को आप अल्फा बीटा से भी डिनोट करते हैं और आप इसको कैपिटल पी से भी डिनोट करते हैं, और प्रोडक्ट ऑफ रूट्स का फार्मूला होता है सी ओवर ए। फार्मूला नंबर 7, सम ऑफ स्क्वायर्स ऑफ रूट। सम ऑफ स्क्वायर्स ऑफ रूट्स का सम ऑफ स्क्वायर्स ऑफ रूट्स को आप अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर से भी नोट करते हैं, और सम ऑफ स्क्वायर्स ऑफ रूट्स का फार्मूला होता है अल्फा प्लस बीटा होल स्क्वायर माइनस 2 अल्फा बीटा। ठीक है, आज हमने सेकंड चैप्टर के फार्मूले डिस्कस किए जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आपने इन फार्मूले के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम इस चैप्टर की एक्सरसाइज को स्टार्ट करेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।